दोस्तों हम यहाँ पे एक RJ45 कनेक्टर यूज़ करने वाले हैं और इसको ये इथरनेट केबल है, Cat6 केबल कहते हैं इसको। इसमें 8 पेयर आते हैं, जैसे ऑरेंज वर्सेस ऑरेंज, ग्रीन वर्सेस ग्रीन, ब्राउन वर्सेस ब्राउन, ब्लू वर्सेस ब्लू। अभी इसमें से हमको एक सीक्वेंस बनाना है, इसको कलर कोड मैच करना है ताकि हमें इथरनेट केबल के लिए एक कनेक्शन बना पाए। तो दोस्तों RJ45 कनेक्शन करने के लिए पहले तो ऑरेंज वर्सेस ऑरेंज जो है उसको लेना है, उसके बाद ग्रीन वर्सेस ब्लू को लेना है। जैसे ये हो गया वर्सेस ऑरेंज, ग्रीन वर्सेस ब्लू, जो डार्क ब्लू